जी सर। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आबिद सिद्दीकी है, मैं रावलपिंडी से हूँ। मुझे कोई 3-4 हफ़्ते पहले क्रॉनिक लोअर बैक पेन हुआ था। मैंने काफ़ी पेन किलर्स लगवाए, टीके, दवाइयाँ, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ा। डॉक्टर आमिर के पास आया, इनका मुझे बताया था मेरे दोस्त ने, तो माशाल्लाह पहले सेशन में ही इन्होंने मेरा जो है ना मुझे पेन फ्री कर दिया है और मैं बिल्कुल प्रेशर रिलीज़ फ़ील कर रहा हूँ अपने ऊपर, चलने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो बहुत बहुत शुक्रिया। आई रिकमेंड, हाईली रिकमेंडेड डॉक्टर आमिर शहजाद। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच सर। अल्लाह आपको सेहत दे, दुआ में याद रखें। थैंक यू। थैंक यू सो मच।